Hello and welcome to Newsclick. Today we have with us three of the newly elected representatives of the JNU Students' Union. On my immediate left, we have Balaji, who's the president, and he's from ISA, is that right? Yeah. And we have Sarika, who is the vice president, and she's from DSF. And then we have Ejaz, who is the general secretary and belongs from SFI. So we're going to be discussing that how, after 50 years, in the past, there's never been such kind of violence, unrest in a campus like Jawaharlal Nehru. So we're going to be talking to them about why are these things happening, and also about the elections and the victory of the United Left. So beginning from that, you know, there have been attacks since 2016, right? Not just right now, or even before that. So, and the administration's constant try to curb the democracy on campus. So with all of that happening, how do you see this victory of the United Left? You'll have to understand the victory in two simple ways. One, this election was not something, it was not an election between left or right. It was an election that was fought between students, AVP, Vice Chancellor and the government. All the students were on one side, trying to save public education, trying to save JNU, trying to give a message to the Modi government saying that for past 4 years, you haven't done anything. Jumla or Hamla ke ilawa kuch kiya nahi. And other things that they have only done is fund cut, seat cut, non-implementation of reservations, and weakening of institutions or removal of institutions. For example, GS Cash in JNU. Right. In other universities, non-implementation of sexual harassment committees. Even if they are there, they are puppet bodies. We have seen what happened in BHU, right, in JNU and in other places. And more important is the funding aspect of public education, which has been gradually reducing. And the matter of fact is the best result which we have seen in this election is not about our victory, but the margin and the number of votes we got in science schools. The reason is this. The most impact of fund cut is felt on students who work in labs. Right. And JNU is the only university, I think, in the whole world where someone can do quality science education at 283 rupees because their equipments cost a lot. The chemicals, the lab material. Yet we have been able to find a model where everyone is able to study. Now, our vice chancellor is trying to implement a model of education that is on model of GEO. Yeah. He has taken a 515 crore HIFA loan, which would mean there will be a fee hike for everyone. And the science students will have much greater hike because of the cost of their equipment and so on. And CSIR, from past, I don't know, 2 years, they have not been funding any of the labs. Students are spending their own money from their pockets on equipment of the labs. The situation is bad. And you and the second issue is employment. First, you're not allowing students to study, and those who have somehow studied and have gone into the job market, there are no jobs. The promise of 2 crore jobs has turned into a joke. The government is only able to produce 2 lakh jobs per year, which its own labor department has given the stats. That too is debatable, but yet we'll have to understand. But the massive scale of destruction of this economy in the name of demonetization, which resulted in 4 crore job losses around the sector, has resulted in much more volatile situation for youth in this country. I think this election in JNU was a resultant of these all factors. So that is the reason you see the margin of victory is much greater than how much the number of votes AVP has got, because it was the message that they were trying to give to the vice chancellor and to the government. That was the reason, that is the sheer frustration why they are indulging in violence. Right. So how do you guys feel about it? What do you think is the same reasons that he cited as to why? Yes, definitely the same reasons. Because you see, तो साइंस स्कूल का बैलेट जैसे ही सबसे पहले काउंसलर्स के बैलेट खुलते हैं वहाँ पे काउंसलर का डिसीजन होता है कि कौन जीत रहा नहीं जीत रहा जनरली होता था कि एबीवीपी वहाँ से काउंसलर जीतता थे दो चार तो कम से कम जीतते थे लेकिन पहली बार ऐसा हुआ है कि वो एक ही जीते और बहुत सारे लेफ्ट के एक्टिविस्ट जीते या फिर एंटी एबीवीपी ग्रुप भी एक बहुत बड़ा था जो लेफ्ट से
सिंपथाइज करता है बट लेफ्ट एक्टिविस्ट नहीं थे. जब इस तरह का माहौल बनने लगा तो आप देखिएगा उस रात से जैसे ही साइंस के वैलेट खुलते हैं उस रात से ही एक वॉयलेंस का माहौल शुरू किया जाता है. और जेएनयू कैंपस में ऐसा इतिहास में पहली बार हुआ है जेएनयू में कि हमारे जो ईसी जो स्टूडेंट द्वारा चुना जाता है उसमें एक फेथ पूरे जेएनयू का होता है. क्योंकि हम लोग का जो इलेक्शन कमेटी चुना जाता है उसमें डेमोक्रेसी का आई थिंक हाईएस्ट लेवल ऑफ रिफ्लेक्शन होता है. क्योंकि हम लोग एक जीबीएम के थ्रू अपने इलेक्शन कमेटी को चुनते हैं जिस जीबीएम में ना सिर्फ पॉलिटिकल पार्टी अगर कोई भी कॉमन स्टूडेंट एक भी इंसान अगर किसी पे उंगली उठा के बोलता है कि ही और शी इज पार्शियल उसको उसी टाइम ईसी नहीं बनने दिया जाता है. जब ऐसे सिचुएशन में एक ईसी चुना जाता है आपका पहले से आप कुछ नहीं बोलते हैं कि पार्शियल है इम्पार्शियल है. सडनली जब आप देख रहे हैं कि आपका रिजल्ट खराब हो रहा है आपका सुपरा साफ हो रहा है उस तरह का भी बोला जा सकता है तब वहाँ पे आप वॉयलेंस करने जाते हैं. आप वहाँ पे पहली बार ऐसा हुआ कि जो हमारा काउंटिंग जहाँ पे चल रहा है उसके अंदर घुस के बैलेट टेम्परिंग इसको बूथ कैप्चरिंग से कम नहीं बोलेंगे वो करने की कोशिश की जाती है. वहाँ अंदर बैठ के ये बोला जाता है कि हम री इलेक्शन चाहते हैं हम रीकाउंट चाहते हैं इस तरह की चीज़ें बोली जाती है. लेकिन जिस तरह का जेएनयू का फेथ मैंने बताया इसी जिस तरह से चुना जाता है जेएनयू के पूरे स्टूडेंट कम्युनिटी का उन पर फेथ होता है. वो अपने पोजीशन पे से बज नहीं करते बोलते कि हमने जो डिसीजन लिया है रूल और रेगुलेशन के अनुसार लिया और अल्टीमेटली 15 घंटे रुकती है इलेक्शन का काउंटिंग. लेकिन एक बार जो वो पोजीशन लेते हैं उसी पोजीशन से दोबारा शुरू होता है कि हम ये जो एलिगेशन था कि पार्शियल है इस तरह की चीज़ों को पूरी तरीके से रिजेक्ट करता है इसी उस पर बज नहीं करता और पूरा कैंपस उनके साथ खड़ा होता है. तो ये साफ साफ दिखाता है कि कैंपस के अंदर वो जो माहौल बनाने की कोशिश कर रहे थे ये बोलने की कोशिश कर रहे थे कि पार्शियल उसको इस कैंपस में कोई भी बाय नहीं कर रहा है. इसीलिए जब वो लोग हारने लगे तो वो सारे वॉयलेंस में मतलब आगे गए. तो आप बताएं और आप इस चीज़ को भी अगर आप थोड़ा बता सकते हैं कि क्यों जेएनयू का जो एक इलेक्शन कमेटी है या जैसे वहाँ पे इलेक्शंस कंडक्ट होते हैं व्हाई इज़ इट सो डिफरेंट कहीं और ऐसा नहीं मतलब डीयू में जैसे हम बहुत ही मसल पावर ऐसे देखते हैं तो उसमें जेएनयू का क्या है डिफरेंट. जी देखिए पहले तो मैं ये बताना चाहता हूँ कि जब इस साल हम इस इलेक्शन में चले गए तो हमने पहले ही कहा कि हम पिछले 2 साल से स्ट्रगल में हैं और कंटिन्यूसली हमने एक चीज़ ये भी कहा कि ये बहुत आइडियोलॉजिकल बैटल है राइट एंड लेफ्ट का बाइनरी बिल्कुल है वहाँ पर आइडियोलॉजिकल बैटल है. उसके बाद जो भी वहाँ पर एंटी स्टूडेंट पॉलिसीज लगाई गई जैसे कि सीट कट एक बहुत बड़ा एक ऐसा पॉलिसी किया गया जिससे हम वाइस चांसलर को कभी माफ़ नहीं कर सकते और ऐसे बहुत सारे जैसे फंड कट हो अब इससे पहले भी हिफा लोन या बाकी सब चीज़ें तमाम तरह की एंटी स्टूडेंट पॉलिसीज या तमाम तरीके का जो भी फंड कट हो रहा है जो इस पर्टिकुलरली मोदी सरकार का एक अटैक है पब्लिक एजुकेशन के ऊपर या लिबरल एजुकेशन इंस्टीट्यूशन के ऊपर. आपने देखा कि हर किसी जो भी विश्वविद्यालय है उसको बदनाम किया गया. अब जेएनयू में खास क्या है आप देख लीजिए 2016 से मीडिया ट्रायल चलाया जा रहा है जेएनयू के ऊपर. उसके बाद आप देख लीजिए ये पहली बात नहीं है कि आज एबीपी ने वायलेंस किया है इससे पहले माही मांडवी हॉस्टल में वायलेंस किए नजीब अहमद का इशू हमारे सामने है. और आज जब हम इस बार जब हम इलेक्शन में चले गए तो ये बात नहीं है कि वायलेंस जो जेएनयू इशू का डिबेट था उसमें एबीपी वायलेंस किया उसमें जो पूर्व 2016 की जनरल सेक्रेटरी थी शत्रुपा चक्रवर्ती उस पर अटैक किया गया मैन हैंडल किया गया उसका गर्दन छिला गया दो वहाँ पे और एक हमारी महिला एक्टिविस्ट है उसका फ़ोन छीन के वो चले गए. तो वहाँ से स्टार्ट हुआ और ये एक बौखलाहट थी क्योंकि कैंपस के जो स्टूडेंट है वो बिल्कुल समझ गए थे कि एबीवीपी का राजनीति क्या है बाकी का राजनीति क्या है. अगर हम इस साल देखेंगे तो एबीवीपी एक बराबर कोशिश किया कि जेएनयू में हम ऐसा पॉलिटिक्स लाए जो डीयू का पॉलिटिक्स हो. अगर हम देखेंगे एसएल में वहाँ पे क्या हुआ एसएल का जब जीबीएम हुआ था कन्वीनर रिपोर्ट था वहाँ पे आप देख लीजिए वहाँ पे वायलेंस हुआ गंदी गंदी गालियाँ दी गई मैन हैंडल किया गया वहाँ पे कोई वुमेन एक्टिविस्ट थे उनको कहा गया आप चाइल्ड लिफ्टर हो. और उसके बाद दूसरा तरीके का राजनीति स्टार्ट हुआ जो फर्स्ट ईयर के बच्चे हैं उनको मुगल दरबार लिया गया उसके बाद पार्लियामेंट स्ट्रीट लिया गया. और बिल्कुल जो एक जिस तरह से हम जेएनयू में हमेशा कहते हैं कि जो हमारा पॉलिटिक्स है ये दूसरा कैंपस से थोड़ा डिफरेंट है लेकिन एबीपी इस साल बराबर कोशिश किया कि जो बाहर का मनी मसल और पावर का पॉलिटिक्स है उसको हम जेएनयू में लाए और बराबर उन्होंने वो चीज़ किया. लेकिन जेएनयू में हमेशा एक चीज़ है कि जेएनयू का स्टूडेंट जब जाता है तो वो देखता है सुनता है कॉन्शियसली अपना मैंडेट देता है. अब जेएनयू में क्या डिफरेंट है देखिए जेएनयू में डिफरेंट है जो जेएनयू का इन इटसेल्फ कॉन्स्टिट्यूशन है जेएनयू एसयू जो जेएनयू का ईसी है
मतलब ये बनाया गया था, आपको भी पता है 73-74 में जब पहला यूनियन चुन के आता है, तो वो एक स्टूडेंट थे, उन्होंने जो खुद कॉन्स्टिट्यूशन लिखा, वो एक खुद स्टूडेंट थे जिन्होंने कहा कि हम अपना एसी खुद बनाएंगे, क्योंकि जो भी इलेक्टोरल प्रोसेस हो, जो भी चुनावी प्रक्रिया हो, वो एकदम साफ और शफाफ हो, और उसमें किसी भी तरीके का मनी मसल का पावर जो है ना चले, कोई जो बाहर की सरकारी विचारधारा है, जो बाकी चीज़ है उसमें उसका बिल्कुल भी इंटरफेरेंस ना रहे, ताकि कैंपस का जो डेमोक्रेसी है, जो डेमोक्रेसी का इन इटसेल्फ मीनिंग है, वो एग्जिस्ट कर सके। और वही हम देख रहे हैं, पिछले 40 साल से इतिहास है उसका, एक फेयर एंड फेयर इलेक्शन करने का। हमारे जो खर्चा देते हैं, हमें इलेक्शन कमीशन कहता है कि 5,000 से ज़्यादा आप कैंडिडेट पे खर्च नहीं कर सकते, और हमें वो रिटर्न देना पड़ता है। हम बराबर कहते हैं, हम अपना खर्चा दिखाते हैं। आप देख लीजिए DU में क्या हो रहा है, DU में आप देख लीजिए, यात्रा की जाती है गाड़ियों की, वहाँ पे फिल्म टिकट्स दिए जाते हैं, वहाँ पे डिनर पार्टियाँ दी जाती हैं, और बिल्कुल मतलब कि जो एक डेमोक्रेसी का कंसेप्ट होता है, डेमोक्रेसी फ्रॉम द ग्राउंड डेमोक्रेसी, वो JNU में एग्जिस्ट करता है, और एग्जिस्ट करता है जो वहाँ का इंटरनल मैकेनिज्म था, जो वहाँ के पहले स्टूडेंट थे, जिस तरीके से उन्होंने बनाया था। आपका प्रेसिडेंशियल जो डिबेट्स होते हैं, दैट इज़ वन ऑफ द मोस्ट मतलब पॉपुलर थिंग इन JNU, तो उसका एक एसेंस तो आपने जैसे मेंशन करा कि अटैक ऑन द पब्लिक एजुकेशन, द पब्लिक सिस्टम, तो JNU स्टैंड्स एज अ सिंबल फॉर दैट। तो उनका सबसे पहला अटैक होगा एक ऐसे बड़े यूनिवर्सिटी में। सो एज अ JNU एज अ प्लेटफॉर्म फॉर पीपल फ्रॉम डिफरेंट वॉक्स ऑफ लाइफ, नॉट सिर्फ इन अकेडमिक्स में उनको हेल्प करने के लिए, लेकिन उनको एक स्पेस, एक प्लेटफॉर्म देने का टू डू मोर देन जस्ट स्टडी, टू कम एज अ आउट एज अ लीडर। तो मैं डायरेक्टली सारिका आपसे पूछना चाहूँगी कि एज अ वुमन एंड एज अ लेफ्ट एक्टिविस्ट, क्या आपने स्ट्रगल्स देखी हैं, या फिर आपने क्या चीज़ें चेंज होते हुए देखी हैं? आप भी हैं कश्मीर से, आप भी सदर्न पार्ट ऑफ इंडिया से हैं, मतलब काफ़ी अलग वेरियस आते हैं डाइवर्स उसमें लीडरशिप में, तो आपने क्या स्ट्रगल्स देखा है, क्या चेंजेस देखे हैं आपके एक्सपीरियंस में? देखिए, मैं अपना लेफ्ट पॉलिटिक्स या पॉलिटिक्स इन जनरल कैंपस JNU कैंपस आके ही सीखी हूँ। 2012 में मैं BA में आई थी JNU में, जर्मन लैंग्वेज में, और मेरे जैसे बहुत सारे स्टूडेंट जो BA में आते हैं एक कंस्ट्रेंट से आते हैं, क्योंकि अगर आप देखेंगे कि बाहर कहीं अगर आपको पढ़ना हो तो पैसे ज़्यादा लगते हैं, हॉस्टल की फैसिलिटी नहीं है। JNU में जहाँ पे हम लोग को MCM प्रोवाइड किया जाता है, मेरिट कम मींस स्कॉलरशिप, जो गरीब तबके से स्टूडेंट आते हैं उनके लिए, वो सब चीज़ें हमें एक मौका देती है कि हम लोन के तहत ना पढ़ें, कम से कम हम पे ये जो एक हमेशा बोझ बना के रखा जाता है, आप पढ़ाई सिर्फ इसलिए कीजिए ताकि आपको एंड में एक नौकरी लेके आपका लोन चुकाना पड़े, ये सब चीज़ें JNU में नहीं होती हैं। 2012 में जब मैं इस कैंपस में आई थी तो मुझे भी कोई आइडिया नहीं था, 12th के बाद किसको आइडिया होता है, पर JNU ऐसा प्लेटफॉर्म बनता है जहाँ पे आप डिस्कशन करते हैं, डिबेट करते हैं, जहाँ से चीज़ें सीखते हैं, और लीडर, जब मैं आज यहाँ पे जिस तरह से बैठी हूँ लीडर के तौर पे, वो सब चीज़ें मैंने JNU में सीखी हैं। तो जब मैं 2012 में आई थी तो एक डिस्कशन का जो तरीका था ना, कि रात रात भर लोग ढाबे खुले रहते हैं, वहाँ पे चाय पीते हैं, चाय पीते पीते आपके सीनियर आपको सिखाते हैं कि क्यों एक्टिविज्म करना चाहिए। सबसे पहली चीज़ जो JNU में सिखाई जाती है वो ये कि पहले तो जो भी सीख क्या है उसको क्वेश्चन करो, क्योंकि हमें भी एक तरीके से ढाला जाता है, एक तरीके से बनाया जाता है एक्सेप्टेंस चीज़ों का। जैसे कि मैं खुद ही स्कूल में जब थी तो कोई अगर आपको परेशान कर रहा है तो घर वाले बोलते हैं कि उनको कुछ मत बोलो, हाँ चुप रहो, ये सब चीज़ें। पर JNU में आके ये सिखाया जाता है कि आपको चुप रहने की ज़रूरत नहीं, अगर कोई कुछ बोल रहा है तो सीधा उसके मुंह पे बोलो, आपके पास GSKS जैसा इंस्टीट्यूशन है उनके पास जाओ, JNU SU है उनके पास जाओ, लेकिन अपनी बात को एसर्टफुली रखो, डरने की ज़रूरत नहीं। हम JNU में एक फ्रीडम की बात करते हैं, सिर्फ सिक्योरिटी की बात नहीं करते, वो सब चीज़ें JNU आके सीखी मैंने। 2012 में जब मैं एक्टिविज्म शुरू की तो वो एक मूवमेंट से शुरू हुआ। 2012 अगर आपको याद होगा तो दिल्ली शहर में निर्भया का केस हुआ था, उसमें JNU SU वॉज लीडिंग दैट मूवमेंट। उस मूवमेंट में 16 दिसंबर मूवमेंट में रात के 12 बजे एक मार्च हुआ था दिल्ली शहर में, ये बोलते हुए कि हमें रात में चलने की भी आज़ादी हो। उस मूवमेंट के थ्रू मैं उस JNU पॉलिटिक्स में आई, और जब मैंने देखा कि JNU SU सिर्फ JNU तक सीमित नहीं है, वो बहुत सारी चीज़ों पर बात करता है। 16 दिसंबर मूवमेंट में हम क्या देखते हैं कि
कि एक जस्टिस वर्मा कमेटी बनाई जाती है जो एक बेहतरीन रिपोर्ट देती है, जिस रिपोर्ट में ये भी लिखा होता है कि जीएस कैस एक बेहतर इंस्टीट्यूट है जो पूरे देश के इंस्टीट्यूट्स में होना चाहिए, लेकिन वो तो इम्प्लीमेंट नहीं करते हैं। इसके साथ साथ उसमें जो टू फिंगर टेस्ट जो होता है उसको बैन करवाया जाता है, एक बहुत बड़ा अचीवमेंट था। और ये जो उस समय ही ये सरकार बदली थी, कांग्रेस से भाजपा में आई थी, तब जो हमारे आज के नेता है तब उन्होंने भी प्रोटेस्ट किया था, वो बोले थे कि जस्टिस वर्मा कमेटी को इम्प्लीमेंट किया जाएगा। आज उनका 5 साल होने वाला है, हम कहाँ देखते हैं जस्टिस वर्मा कमेटी रिपोर्ट को, फेंक दिया गया है डस्टबिन में। तो ये सारी चीज़ें हैं, वो सारे सवाल हैं हमारे पास। और मैं यही बोलूँगी कि जेएनयू कैंपस में जब हम पॉलिटिक्स सीखते हैं तो हम अपने आप को भी बदलते हैं और साथ साथ ये कल्पना करते हैं कि बाहर वाले चीज़ें भी बदले और जेएनयू जैसा इंस्टीट्यूट सबको मिले, ताकि सब लोग पढ़ के एक ऐसा इंसान बन सके जो समाज बदलने की एक सपना रखे। देखिए, मैं जिस जगह से आता हूँ वहाँ पर रीजनल पार्टीज का होल्ड है, बट एक स्ट्रॉन्ग लेफ्ट मूवमेंट का इतिहास भी है। सिविल सोसाइटी वहाँ पे सबसे स्ट्रॉन्गेस्ट है, और जिस बैकग्राउंड से मैं आया हूँ, जेएनयू या यहाँ पढ़ने, मैं इंजीनियरिंग नहीं करना चाह रहा था। हमारे पास एजुकेशन इतना कॉर्पोरेटाइज हो चुका है, इतना कमोडिफाइड हो चुका है, खाली वहाँ पे आप मार्क्स लाइए, नौकरी पाइए और ज़िंदगी ख़त्म हो जाइए। ऐसे माहौल से जब कोई आदमी निकलेगा, वो जाहिर सी बात है उससे परेशान हो जाएगा। मैं 12th तक CBSE में पढ़ा हूँ और मेरा ग्रेजुएशन दिल्ली में रहा है। तो दिल्ली में जब मैं आया था, बहुत सारे चीज़ों के लिए मैं वो एक्सपोज हुआ था अचानक, और उसमें पहली बार जेएनयू के बारे में जाना था। और जेएनयू में एडमिशन लिया, जेएनयू में आया, और सबसे बड़ी जो मेरी पॉलिटिकल अंडरस्टैंडिंग में हिट लिया, अगर जिसकी वजह से मेरी आज लेफ्ट की तरफ बड़ी ये मेरी जर्नी शुरू हुई, मैं वो कहूँगा 2008 का फाइनेंशियल क्राइसिस। खुद अपने घर में, आसपास के घर में, जो जिस चीज़ के लिए ये जो सिस्टम को सिक्योर माना जाता था कि आपको जॉब सिक्योरिटी देगा, आप बहुत अच्छे से पढ़ाई कीजिए, आपका नौकरी आप मिलेगा, आप ज़िंदगी भर खुश रहेंगे, आपको कोई टेंशन नहीं है, आपका पेंशन होगा, आपका वेज होगा और आपका घर खुश रहेगा। मैंने अपने आँखों के सामने, मैं उस टाइम 11th में था, सारे घर को टूटते हुए देखा मैं, और मैं हैदराबाद में हूँ तो IT सेक्टर है। इतना डिप्रेशन खुद पर्सनल लाइफ में और इकोनॉमी में, वो बहुत कुछ मुझे सीखने को मिला कि ये कोई सिस्टम परफेक्ट नहीं होता है। और क्यों नहीं परफेक्ट है, उसका जो जर्नी रहा वो जेएनयू तक मुझे लाया, और जेएनयू आने के बाद तमाम आंदोलन रहे, और मेरी जेएनयू में एंट्री तभी हुई जब मोदी का एंट्री इस देश में हुआ। तो आप समझ ही सकते हैं कि पहले दिन से ही सड़क पे रहे थे हम। FTI का आंदोलन ले लीजिए, अब 2015 से रोहित वेम ऑक्यूपाई UGC, रोहित वेम जस्टिस फॉर रोहित वेमुला, फिर 9 फरवरी, फिर उसके बाद सीट कट करवाया, फिर सीट UGC गेजेट नोटिफिकेशन, फिर उसके बाद जीएस कैश को ख़त्म किया, फिर कंपलसरी अटेंडेंस को लागू करवाया, फिर उसके बाद जोरी वाला आंदोलन, आज खुद यूनियन प्रेसिडेंट बनने से पहले ही हम लोगों पे हमला भी कर दिया। तो हम लोग लगातार, सरकार हमको मान ही रहा है कि हम विपक्ष हैं, और इस देश में मैं इस चीज़ को देखा हूँ और माना भी हूँ। और कल मेरी बात भी हो रही थी एक जर्नलिस्ट से, मैंने ये बात बोला कि क्यों हर सवाल जेएनयू से पूछा जाता है मीडिया के तौर पे, क्यों हर सवाल मोदी सरकार भी बोलता है, जेएनयू के स्टूडेंट क्यों सोचता है ऐसा है, जेएनयू का प्रेसिडेंट ऐसा क्यों सोचता है, वाइस प्रेसिडेंट का क्या बात है, जनरल सेक्रेटरी बताया क्या पोजीशन है उसका कश्मीर पे। इसीलिए, क्योंकि इस देश में जो कम्युनिटी पहला था जो आवाज़ उठाया मोदी सरकार के खिलाफ, वो स्टूडेंट्स थे, और वो कैंपसेस से आया था, वो HCU हो या वो JNU हो। पहले दिन से हम लोग इनका जो नीति था, क्योंकि पहले दिन से ही एंटी स्टूडेंट रहे हैं, और इसको पकड़ लिए थे स्टूडेंट, क्योंकि समाज में जाके हम ही को जीना है, बाद में नौकरी हम ही को करना है, और ये पॉलिसीज का विरोध पहले दिन से हम ही लोग कर रहे थे। इसीलिए इनको हमसे नफरत है, इसीलिए JNU को शटडाउन करना चाहते हैं। कोई खास मकसद इसी बात पे है, क्योंकि हम इनको एक्सपोज कर रहे हैं और ये खुद एक्सपोज नहीं होना चाहते हैं। इसीलिए वायलेंस भी हो रहा है, इसीलिए मीडिया को भी कैप्चर किया जाता है, इसीलिए एंटी नेशनल भी बोला जाता है। सोचिए, डिफेंस मिनिस्टर देश की डिफेंस मिनिस्टर है, बट कल डिफेंस मिनिस्टर AVP की डिफेंस मिनिस्टर बन गई थी।
तो छोड़ दीजिए ना, एबीपी के लिए तो कई सारे लोग थे, वेंकैया नायडू भी था, तीन तीन मुख्यमंत्री भी थे, बात नहीं बना तो डिफेंस मिनिस्टर भी आ गई है। ये सोच लीजिए, उनके लिए चुनाव जीतना ही मकसद है, बट हमारे लिए हमारा एक लाइफ है, स्टूडेंट्स का एक एम्प्लॉयमेंट का स्कोप होना चाहिए, वो सवाल ना हो, इसीलिए हम लोगों को एंटी नेशनल बोला जाता है, इसीलिए हम लोगों पे हिंसा किया जाता है और खुद वो लोग विक्टिम कार्ड प्ले करते हैं। राइट, तो आप भी क्योंकि यू आर आल्सो कमिंग फ्रॉम कश्मीर, तो आप पे कुछ एक्स्ट्रा डबल एक अटैक सॉर्ट ऑफ होता होगा, या आप बताएं? जी, जैसे आपने खुद कहा कि मैं कश्मीर से आता हूँ, और कश्मीर में जो साउथ कश्मीर है वहाँ से आता हूँ, ज़ाहिर सी बात है मोस्ट डिस्टर्बड एरिया माना जाता है। तो एक्चुअली जो मेरा मतलब जो वामपंथी विचारधारा से है, मतलब एज सच जो मेरा फैमिली है या हो गया और कुछ है, ऐसा कुछ है नहीं, तो लेकिन पर्टिकुलरली जो मेरा एकेडमिक्स है वही एक सहारा था, जिस तरीके से मैं मोटिवेट हो गया टुवर्ड्स लेफ्ट एंड ऑल दैट। तो उसके बाद मैं एमए कश्मीर यूनिवर्सिटी से किया, उसके बाद मैं जामिया मिलिया आया, तो वहाँ पे मैं थोड़ा एक्टिव ऑर्गेनाइज्ड लेफ्ट मूवमेंट के साथ आया, सफाई के साथ जुड़ा। फिर उसके बाद मैं जेएनयू आया, तो जेएनयू में मैं स्टार्ट किया, लेकिन जो डिफरेंस था वो बहुत ज़्यादा डिफरेंस था। मैं तीसरा यूनिवर्सिटी था मेरा, इनफैक्ट जब हम कश्मीर का बात करते थे तो वहाँ पे जो स्टूडेंट एक्टिविज्म है बिल्कुल ऐसा चीज़ है ही नहीं, वहाँ पे अलग अलग मसले हैं, बहुत सारे और इश्यूज़ है, जो स्टूडेंट एक्टिविज्म या स्टूडेंट का जो पॉलिटिक्स होता है वो वहाँ पर इस तरीके से नहीं था। और जब जामिया में हमें आया तो जामिया में बिल्कुल स्टूडेंट एक्टिविज्म बैन था वहाँ पे, जब मैं जिस टाइम में आया तो चार स्टूडेंट इकट्ठे बैठते थे तो गाड़ा जाता था, आप क्या कर रहे हैं। तो फिर एज ए मतलब एक्टिव स्टूडेंट वहाँ पे हमने JSF बनाया, जामिया स्टूडेंट्स फोरम एंड ऑल दैट, उसके थ्रू हमने बहुत सारे वहाँ पे कल्चरल काम किए, प्रोग्राम करते थे तो वो। लेकिन जब JNU आया तो खाली डिफरेंस बहुत सारा देखा कि ओपनली जो आइडियाज़ है वो एक्सप्रेस हो रहे हैं, बात करने का मौका दिया जा रहा है, बात सुनने का मौका हो रहा है, और एक ऐसा कल्चर है कि जिसमें लोगों को कहा जा रहा है कि आप बोलिए और आप कॉन्शियस हो जाइए समाज में क्या चल रहा है, देश में क्या चल रहा है, आर्थिक जो कंडीशन है वो क्या है, सामाजिक कंडीशन क्या है, जेंडर का क्या इशू है, दलित का क्या इशू है, जो बाकी पसमानदा तबकों से आते हैं उनके क्या इश्यूज़ है। तो इसीलिए आप अगर देखेंगे जब एब्रप्टली चेंज हो गया, मैं JNU में 2016 में आया, लेकिन इसीलिए क्योंकि देश में एक ऐसा सरकार आया जो बिल्कुल राइट विंग सरकार है, और बिल्कुल अगर हम उनका विचारधारा देखेंगे, उनका बाकी चीज़ देखेंगे, हालांकि 2014 में बहुत सारे वादू के साथ वो आए, फार्मरों को ये देंगे, इतना सारा जॉब देंगे, पब्लिक एजुकेशन के लिए ऐसा करेंगे, तो वो सब मतलब जो पूरा था एक जुमला था। और जब दो साल बाद हम देखते हैं कि बिल्कुल कुछ कर नहीं पा रहे हैं, तो बिल्कुल पहला जो नॉर्मल सी बात है कि जिस तरह से हमारे विश्वविद्यालय होते हैं वहाँ में एक तबका आता है जो पढ़ता है, जो लिखता है, जो सवाल करता है, और जेएनयू में इंसान को एनकरेज किया जाता है ये सब करने के लिए। तो जो क्योंकि जो हम पढ़ते हैं हम अपनी किताबों में, हम ये नहीं चाहते कि हम उसको अपने तक सीमित रखें, हम उसको बाहर एक्सप्लोर करें, हम उससे बताएं, हम उसको ज़मीन पर लाएं कि नहीं ऐसा ऐसा इशू है। तो इसी तरीके से अगर देखेंगे मोदी सरकार का पहला जो अटैक था वो स्टूडेंट मूवमेंट्स पे रहा, आप देख लीजिए रोहित वेमुला का मूवमेंट उठा लीजिए, उस या जिस तरीके से पहले पब्लिक इंस्टीट्यूशनों पे हमला किया गया, क्योंकि ऐसे सारे पब्लिक इंस्टीट्यूशंस थे जो प्रोग्रेसिव डेमोक्रेटिक वैल्यूज़ पे भरोसा करते थे और जो इस मोदी सरकार के खिलाफ बोले, आप HCU देख लीजिए, इवन पांडिचेरी सेंट्रल यूनिवर्सिटी देख लीजिए, FTTI देख लीजिए, बाकी यूनिवर्सिटीज़ देख लीजिए, जो कैटेगोरिकली इसका विचारधारा के खिलाफ बोला, जो इनका एजुकेशन का पॉलिसी फंड कट करना स्टार्ट किया उसके खिलाफ बोला, तो बिल्कुल एक हमला रहा मतलब, और उसमें JNU हाईएस्ट टारगेट पे रहा, और जानबूझ के मीडिया ट्रायल चलाए गए कि ताकि इसको बदनाम किया जाए, ताकि ये ऐसे जो हमारा सरकार है, जो हमारा सरकार का पॉलिसी है, जो हमारा सरकार का विचारधारा है, इस पर ये सवाल ना उठाया जाए, इस तरीके से बदनाम किया गया। और वो हम पिछले दो साल से देख रहे हैं, देखिए 9 फरवरी का इशू हो, बाकी का इशू हो, ये चीज़ बहुत दुख की बात है कि जो देश के सिक्योरिटी मिनिस्टर है, देश में बहुत सारे इश्यूज़ होते हैं, बहुत ज़्यादा इश्यूज़ होते हैं, तो क्या उनको एक कैंपस दिखता है जिसके लिए वो आएंगे, वहाँ के इंस्टीट्यूशन ये बहुत, और ये भी बहुत दुख की बात है कि देखिए JNU एक इंस्टीट्यूशन है, ये एक डेमोक्रेटिक इंस्टीट्यूशन है जो सेटअप किया गया है, आप जो हमारा सिक्योरिटी जो मिनिस्टर है वो इसी वो जो इंस्टीट्यूशन है उसी के अगेंस्ट बोल रहा है, ये कहाँ का डेमोक्रेसी है,
क्या ये डेमोक्रेटिकली वो ठीक है? तो दूसरा बात दूसरा बात जो इसमें ये है कि जो सवाल जीने में उठते हैं, चाहे वो दलित्स का हो, माइनॉरिटीज़ का हो, आदिवासीज का हो, या जो पब्लिक एजुकेशन पे हमला चलता है, उन सवालों से इस सरकार के पास कोई जवाब नहीं है। तो इसलिए जानबूझ के जो अटेंशन है वो डाइवर्ट किया जाए, जो नैरेटिव है वो दूसरी तरफ से चेंज किया जाए, नेशनल एंटी नेशनल का बाइनरी चलाया जाए, ताकि जो सवाल है जो हम पूरा नहीं कर पा रहे हैं वो ख़त्म हो जाए। तो ये जैसे आपने एकदम सही कहा, एक जो अटैक बेसिकली जो चल रहा है एजुकेशन पे, और क्योंकि JNU एक मतलब एकेडमिक वे में ही सबसे एक्सीलेंट्स नहीं है, लेकिन कल्चरल और उसका पूरा एक एनवायरनमेंट, जैसे क्वेश्चन करने का एक जो अवेयरनेस आपने बताया कि एक्टिविस्ट क्यों ज़रूरी है, क्यों करना चाहिए एक्टिविज़म, तो जब जहाँ पे ये सारी चीज़ें चल रही हैं कि एक पॉलिटिकल अवेयरनेस हो, तो JNU इनेविटेबली बिकम्स अ वेरी बिग टारगेट फॉर द गवर्नमेंट। तो लेकिन इस सब को लेकर आगे का मतलब, अभी जैसे ABVP ऑल्सो ट्राइड इट्स बेस्ट, सारे उन्होंने आजमा लिए हैं तरीके, तो अब आपने भी कहा कि इट्स नॉट अबाउट लेफ्ट और राइट, इट्स अबाउट दिस पीपल एंटी ABVP पीपल एंड द कॉमन स्टूडेंट्स। तो आगे आपको जाते हुए इन द सेंस के एक पब्लिक फंडेड इंस्टीट्यूशंस को बचाने के लिए, क्योंकि अभी तो ये पॉलिसीज ला रहे हैं, और ये पॉलिसीज यहाँ इन्होंने VCs जहाँ कर दिए हैं, वेयर नो द एडमिनिस्ट्रेशन इज ऑल्सो नॉट प्रो स्टूडेंट, द एडमिनिस्ट्रेशन इज नॉट केयरिंग अबाउट स्टूडेंट्स। सो हाउ डू यू थिंक दैट वी कैन गो फॉरवर्ड विद यू नो सेविंग आवर एजुकेशन सिस्टम, एंड नॉट जस्ट JNU के लिए तो मुझे होप काफ़ी है क्योंकि लोग वहाँ पे हैं, बट लेकिन बाकी जगहों पे जहाँ से तेज़ी से हमला हो रहा है, तो उस चीज़ से हम बाहर निकलने के लिए हाउ डू यू सी द वे फॉरवर्ड? देखिए, मुझे मोदी जी इस देश का प्राइम मिनिस्टर कम कॉरपोरेट्स का CEO ज़्यादा लगता है, और मेरा वाइस चांसलर और तमाम वाइस चांसलर्स पब्लिक यूनिवर्सिटीज़ के वाइस चांसलर कम JNU यूनिवर्सिटी के वाइस चांसलर ज़्यादा लगते हैं। क्यों? ये सारे नीति ऐसे ही लागू कर रहे हैं ताकि जो बचे कुछ पब्लिक यूनिवर्सिटीज़ हैं वो JNU जैसे बन जाए, या JNU आ रहा है तो उसके लिए जगह बना दिया जाए, अब जगह है नहीं तो JNU को JNU बना दीजिए। तो ये इसका जवाब सिंपल है, किसान क्या कर रहा है देखिए, मजदूर क्या कर रहा है देखिए, सब इकट्ठा हो रहा है, एक दूसरे का आंदोलन साथ मिलकर लड़ रहा है, छात्र भी, वर्कर का, किसान का, कई आंदोलन हम साथ मिलकर लड़े हैं। मुझे लगता है जितने आंदोलन इस देश में सड़क में लड़े जा रहे हैं इस सरकार के नीतियों के खिलाफ, एक साथ आके, मैं इस बात को स्पष्ट तरीके से कह जा रहा हूँ, जो भी पॉलिटिकल पार्टी आज ये भी इंटरव्यू देख रहा है इस बात को सुनेगा, आप जनता को इकट्ठा कीजिए चुनाव लड़ने के लिए, जनता एक साथ आए और इस सरकार के खिलाफ लड़े, अब देखिए कैसे सरकार, कैसे मोदी सरकार का पराजय होगा। क्योंकि वो जब तक नैरेटिव वो करेगा कि ये है फलाना फलाना वो है, तब तक नैरेटिव फलाना डिमकाना पे रहेगा। मैं ये कह रहा हूँ, जैसे इस कैंपस में स्टूडेंट आया और ABVP के खिलाफ, वाइस चांसलर के खिलाफ, मोदी सरकार के खिलाफ वोट दिया, ऐसे ही जनता निकले और मोदी सरकार के खिलाफ वोट कर, और खुद बाकी पॉलिटिकल पार्टीज अपना जो भी सहमति बनाए और उसके हिसाब से रहें। मेरा मानना ये है, संविधान जलाने वाले आज सरकार के साथ हैं, संविधान को बचाने वाले आज सड़क पे उतरे हुए हैं, और ये इस बार चुनाव 2019 का जो है वो सड़क से ही जीती जाएगी। तो हम लोगों को सड़क पे उतर के ही कोई भी चीज़ या बचा सकते हैं या जीत सकते हैं। मेरा बस इसमें इतना ही ऐड करना चाहूँगी कि एक यूनिटी की बात हो रही है, हमारे कैंपस में भी एक यूनिटी हुई, एक लेफ्ट यूनिटी हुई, जिसको आपने देखा तो छात्रों का बहुमत मिला और बहुत बेजोर बहुमत मिला। तो वो यूनिटी सिर्फ ऐसा नहीं था कि कॉम्प्रोमाइज़ का यूनिटी था, वी हैड सर्टेन पॉजिटिव एजेंडाज कि हम जो हमारे स्पेसेस ख़त्म हो रहे हैं उसको रिक्लेम करना है, किस तरह से हमारे पॉलिसीज़ पे अटैक हो रहा है उसको बचाने के लिए एक यूनाइटेड फाइट होना पड़ेगा। तो अगर मैं यहाँ से मैसेज अपोजिशन या फिर बाहर के लोगों को देना चाहती हूँ, तो उनको बस यही बोलना चाहती हूँ कि अगर यूनिटी हो तो एक बेसिक प्रिंसिपल्स पे हो, कि अगर आने वाला सरकार जो आए
वो कम से कम फिर से वही नीतियां ना अपनाए, क्योंकि हम अगर बोले आज बीजेपी को जिस तरह से मौका मिला है हमारे डिसेंट को तो वो कर रहा है, लेकिन प्राइवेटाइजेशन वॉज नॉट ब्रॉट अप बाय द बीजेपी. कांग्रेस के अंदर बिरला अंबानी रिपोर्ट आती है जिसमें हमारे एजुकेशन को बेचने की बात की जाती है. तो इसीलिए अगर आप हमारा सहमति, हमारा सपोर्ट, एक यूनाइटेड फाइट करना चाहते हैं, एक बेसिक मिनिमम चीज़ों पे होना पड़ेगा जिसमें हमारा एजुकेशन, हेल्थ, दो चीज़ों को जिस तरह से प्राइवेटाइज किया जा रहा है उसके हम टोटली खिलाफ है. उस चीज़ों पे पोजीशन होना पड़ेगा कि अगर कोई ऐसी सरकार आती है तो ये होना पड़ेगा कि इस देश के हर गरीब जनता, चाहे वो कितना भी गरीब हो, कहीं से भी आता हो, उनको एक फ्री एजुकेशन मिले, फ्री हेल्थ फैसिलिटी मिले. ये दोनों चीज़ों पे एक कोई कॉम्प्रोमाइज़ नहीं होना पड़ेगा. इसके साथ साथ आज जो देश में किसानों के साथ हो रहा है, मजदूरों पे जो हमला हो रहा है, अगर आप उनकी बात कर रहे हैं, उनके लिए फाइट कर रहे हैं, तो आपको वहाँ पे पोजीशन लेना पड़ेगा. हम देखिए क्या हुआ हमारे देश में, दिल्ली शहर में संविधान को जलाया गया. जेएनयू से हम छात्र गए थे वहाँ प्रोटेस्ट करने, जो हम करते हैं हमेशा, जो भी मुद्दे होते हैं, सिर्फ कैंपस के मुद्दों पे तो हम बात करते नहीं हैं, तो उसमें हम लोग गए थे प्रोटेस्ट करने, लेकिन जो अप्रोअर अपोजिशन की तरफ से होना चाहिए था इट वॉज लैकिंग. अगर ऐसा कॉम्प्रोमाइज के साथ होगा पॉलिटिक्स तो हमारे देश की स्थिति कभी सुधरेगी नहीं. तो सारी का एक ही बात में, एक बात में, स्टूडेंट ही इस देश, इस सरकार का विपक्ष है और स्टूडेंट ही इस सरकार को हराएगा. तो यही कहना चाहूँगी कि अगर होना है तो प्रिंसिपल्स के साथ होना है, और बेजोर होना है कि एक जो सपना देखा गया था आज़ादी के टाइम में ये देश बनाने का, वापस फिर से उस सपने को रिक्लेम करने का, वापस उस सपने को जमीन पे लाने की बात हो. हमारा जब आज़ादी हुआ था तब भी मजदूर, किसान और छात्र थे, आज फिर से वही स्थिति है कि देश के मजदूर, किसान और छात्र सड़क पे हैं, फिर से वही लड़ाई है, एक बार फिर से की जाएगी. जी बिल्कुल, देखिए जो पहले में से पहले जो दोस्त भी कर बताए, देखिए आज लड़ाई और जो अटैक है बहुत तरीके का हो रहा है. एक है आइडियोलॉजिकल अटैक और दूसरा है जो पॉलिसियाँ, जो जो भी पॉलिसियाँ इंप्लीमेंट की जा रही है. अब देख लीजिए, मतलब कि अगर हम पब्लिक एजुकेशन की बात करें या विश्वविद्यालयों की बात करें, तो इस तरीके से MHRD और UGC पॉलिसियाँ ला रहा है. आप देख लीजिए, UGC गैजेट सीट कट JNU में ही नहीं हुआ, हर यूनिवर्सिटी में हुआ, हर सेंट्रल यूनिवर्सिटी में हुआ. अब JNU में उसके अगेंस्ट हमने एक मूवमेंट लड़ा. उसके बाद आप देख लीजिए ऑटोनॉमी एक, ये एक ऐसा ख़तरनाक चीज़ है जो पूरा एजुकेशन, जो पब्लिक एजुकेशन का आइडिया है उसी को ख़त्म करना चाहता है. और ये सीधा सीधा एक कॉन्स्पिरेसी है कि एजुकेशन को कमर्शलाइज किया जाए, एजुकेशन को कैपिटल बनाया जाए. जिस तरह से हम मार्केट में देखते हैं भिंडी कितना रुपए बिकता है, आलू चावल, उसी तरह से जो एजुकेशन है उसको बेचा जाए. और उसके बाद आप देखते हैं, अब देख लीजिए जो दूसरे तरीके की चीज़ें आ रही है, हेफा लोन. बराबर एक जैसे कि किसान को, किसान बैंक में जाता है, उसको कहा जाता है आपका ज़मीन इतना है, आप इतना लोन लीजिए, उसी तरीके से एजुकेशन पे आप लोन, एक एजुकेशन इंस्टीट्यूशन को, जो एक पब्लिक एजुकेशन यूनिवर्सिटीज़ है, उनको ही कहा जा रहा है कि आप फ्री है, आप लोन ले सकते हैं, आप चुका दीजिए आराम से. तो वही है, देखिए हम हमेशा कहते हैं कि जो एजुकेशन है ये हमारा राइट है, ये हमारा कोई प्रिविलेज नहीं है, और एजुकेशन देना सरकार का जिम्मेवारी है. लेकिन अगर हम देखेंगे जब जो नवोद्धारवादी पॉलिसियाँ हैं, न्यू लिबरल पॉलिसी जिनको हम कहते हैं, इससे पहले कांग्रेस सरकार था, BJP सरकार है, इनकी पॉलिसी में कोई फ़र्क नहीं है, कोई डिफरेंस नहीं है. दोनों बहुत हाईली कॉरपोरेट पॉलिसियाँ फॉलो कर रहे हैं, जो हमारा जो एजुकेशन का फील्ड है उसको बहुत इम्पेक्ट कर रहा है. आज अगर हम मानेंगे तो जो आइडिया पब्लिक एजुकेशन है वो खतरे में है, और जो आइडिया पब्लिक यूनिवर्सिटी है वो खतरे में है. सीधे सीधे ये कहते हैं कि इनको बंद किया जाए, और जो अमीर जो बच्चा है वो आके पढ़ सकता है. अब इसके अगेंस्ट जो हम लड़ रहे हैं, देखिए हम, इन्होंने भी पहले कहा कि हम इस वक्त चाहते हैं कि ये लड़ाई इस वक्त छात्रों की खाली नहीं है. इस वक्त जो बाहर आप देख लीजिए, जो इस वक्त संघर्ष में जो जनता है उन पर किस तरीके की पॉलिसियाँ लाई जा रही हैं, आप देख लीजिए इस वक्त आदिवासी एरियाओं में क्या हो रहा है, दलितों के ऊपर क्या हो रहा है, वो पर्टिकुलरली फार्मरों के ऊपर कितना फार्मर सुसाइड हो रहा है, कितना प्रॉब्लम्स है, या माइनॉरिटीज़ के ऊपर अटैक है. तो हम चाहते हैं कि जब हम आगे जाए इन सब नीतियों के ऊपर, हम हमेशा कहते हैं कि हमें नेता नहीं चाहिए, हमें नीतियाँ अच्छी चाहिए. तो जो इन पॉलिसियों के खिलाफ जब हम जाएंगे, हम लड़ेंगे, तो
ज़ाहिर सी बात है हमें एक ब्रॉडर लेफ्ट डेमोक्रेटिक प्रोग्रेसिव यूनिटी के साथ जाना होगा और लड़ना होगा, जिसमें इस देश के छात्र, इस देश के किसान, इस देश का जो भी संघर्षशील जनता है, चाहे वो वर्कर हो, दलित हो, माइनॉरिटीज हो, महिला हो, सबको मिलजुल के लड़ना होगा। और जो भी बाद में बाकी जो भी हमारी पॉलिटिकल पार्टीज है, जो भी डेमोक्रेटिक प्रोग्रेसिव प्रिंसिपल्स पर भरोसा करते हैं, उनको एक साथ आके जो ये मोदी सरकार का पॉलिसी है, जो इसका विचारधारा है, उसके खिलाफ लड़ना होगा। ये हम कहते हैं। और जेएनयू में हम जब इस बार इलेक्शन में चले गए थे, तो हमने हमारा मैसेज जो था बिल्कुल जो हमारा अलायंस हुआ वो बिल्कुल एक इलेक्टोरल अलायंस नहीं था, बिल्कुल भी एक इलेक्टोरल अलायंस नहीं था। जो एबीपी बार बार कह रहा है कि जाके हर किसी मीडिया चैनल में बता रहा है कि देखिए ये वामपंथी संगठन सब अलायंस किए, क्योंकि ये मानते हैं कि जेएनयू में जो एबीपी है ये अगर ये अलायंस में नहीं आएंगे तो हम इनको हरा देंगे, लेकिन ये बात बिल्कुल भी नहीं है। हमने उस वक्त भी इसको कैटेगरिकली क्रिटिसाइज़ किया है। जो जेएनयू में और सारे संगठन हैं वो भी ये बता रहे थे, हमने उस वक्त भी क्रिटिसाइज़ किया, क्योंकि हमारा जो अलायंस था वो एक पॉलिटिकल अलायंस था, एक प्योरली पॉलिटिकल अलायंस, जो उन सब मोदी जो मोदी गवर्नमेंट का पॉलिसी है, जो एजुकेशन इंस्टीट्यूशनों पर हो रहा है, जो बाहर हो रहा है, सब उनके खिलाफ था। और सब एक मैसेज था देश के लिए भी, जो देश की जनता है उनके लिए भी, कि एकजुट होकर लड़ना है, तभी 2019 में हम आगे जा पाएंगे। जो ये सरकार है, जो ये जन विरोधी सरकार है, इसको हम तभी हरा सकते हैं। कुछ एनी लास्ट पॉइंट्स कुछ? मैं तो यही कहता हूँ, इस बार जनता को जिताना है, भारतीय जनता पार्टी को नहीं, सच में इस देश के जनता को जिताना है। ओके, सो थैंक यू सो मच फॉर जॉइनिंग अस। थैंक यू। दिस इज ऑल द टाइम वी हैव ऑन न्यूज़क्लिक।